अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। आप में से बहुत सारे दोस्त ऐसे होंगे जो वीडियो बनाते होंगे, कोई यूट्यूबर होगा या आप लोग टिकटॉक के लिए वीडियो बनाते होंगे या इंस्टाग्राम रील या फेसबुक रील बनाते होंगे, या आप में से बहुत सारे दोस्त ऐसे भी होंगे जो ऑडियो रिकॉर्डिंग करते होंगे। वह चाहे वो किसी भी टॉपिक के लिए रिकॉर्डिंग करते होंगे, चाहे कोई लेक्चर रिकॉर्डिंग करते होंगे। सारी बातों में से एक बात है कि आप कहीं ना कहीं या तो वीडियो बनाते होंगे या ऑडियो रिकॉर्डिंग करते होंगे, बट आप लोग कभी कभी आपके दिमाग में ये भी तो क्वेश्चन आता होगा कि यार हम अपनी इस वीडियो के अंदर या ऑडियो के अंदर खूबसूरत से जो इफ़ेक्ट होते हैं, जो साउंड इफ़ेक्ट होते हैं, जो आप लोगों ने बहुत सारी वीडियो देखते होंगे कि अगर कोई फ़नी वीडियो है तो उसमें जब कोई कोई फ़नी बात करता है तो वो साथ एक इफ़ेक्ट लगा होता है, यानी कि वो छोटा बच्चा हंस रहा होता है या इस किस्म के बहुत सारे इफ़ेक्ट होते हैं। ठीक है, तो आप लोग ये सोचते होंगे यार ये कहाँ हमें कहाँ से मिलेंगे। ठीक है, चाहे आज तो सिर्फ मैं ये बताऊंगा कि आप लोग जो है वो ये इफ़ेक्ट साउंड ये कहाँ से ले सकते हैं। मैं ये नहीं बताऊंगा कि आप लगाते कैसे हैं, वो तो बहुत सारे तरीके होते हैं। मोबाइल से भी लगा सकते हैं या कंप्यूटर से भी लगा सकते हैं, वो एक अलग टॉपिक है। ठीक है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे फिर कभी। बट अगर आप बहुत सारे इफ़ेक्ट और साउंड आपको ज़रूरत है वीडियो में लगाने के लिए या ऑडियो में रिकॉर्डिंग के लिए, तो इस वीडियो को अंदर मैं आप दोस्तों को बताने वाला हूं। तो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दो किस्म के लोग हैं, जो हमारे ब्लाइंड जिनको दिखाई नहीं देता वो भी हैं, वो भी इस चीज़ से टॉक बैक की आवाज़ सुनकर सीख पाएंगे, और जो हमारे ऐसे दोस्त भी हैं जिनको दिखाई देता है, यानी कि जिनको नज़र आता है। ठीक है, तो वो लोग, क्योंकि ये वीडियो जो मैं शूट कर रहा हूँ ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग से कर रहा हूँ, तो मैं जो भी कुछ कर रहा हूँ तो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पे। तो आप लोग ये चीज़ें देख के तो आप लोग अपना काम ले सकते हैं। तो चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप दोस्तों को मिलती रहें। तो चलें, इस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आप दोस्तों को दे दूंगा। ठीक है, तो मैं ये लिंक मेरे व्हाट्सएप पे मेरे चैट में पड़ा हुआ है। WhatsApp. Overview. System. DU recorder. WhatsApp. Last message. Emoji. HTTP. Pixabay.com. तो ये एक लिंक है। ठीक है, एक वेबसाइट है। ठीक है, इसका लिंक आप दोस्तों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि मेरे पास तो ये व्हाट्सएप चैट में पड़ी है, इसलिए मैं यहाँ इसको ओपन करता हूँ। Chrome. मैंने इस पर क्लिक किया और ये मुझे सीधा जो है अपने ब्राउज़र पे लेकर चला गया है, गूगल क्रोम पर। अब यहाँ पे हम देखते हैं स्वाइप Pixabay. करके, Explore. Log inches. Join. नीचे हम चलते हैं। Upload. Free mix. Stunning royal. Over 4. Search for all. Search for all. All images. Read more about. Content license. Free image by. Shogun. Home. Photos. Illustrations. Vectors. यहाँ पे आपको फ़ोटो मिल सकते हैं, लेकिन फ़ोटो हमारे ब्लाइंड दोस्तों के लिए तो काम की नहीं है, फ्री फ़ोटो। बट जिनको दिखाई देता है वो फ़ोटो अच्छे से फ़ोटो थंबनेल के लिए या किसी भी काम के लिए वो फ़ोटो ले सकते हैं। Videos. वीडियो, ये वीडियो भी हमारे अगर देखा जाए तो ब्लाइंड के लिए तो बिल्कुल फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये कुछ देखे जिनको नज़र आता है, जिनको दिखाई देता है, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी बेस्ट है। यानी कि अपने यूट्यूब इंट्रो के लिए या कुछ इस तरह की आप वीडियो ले सकते हैं बहुत सारी। ठीक है, आगे चलते हैं। Music. म्यूज़िक, ठीक है, Sound effects. साउंड इफ़ेक्ट। अब यहाँ देखिए GIFs. ये मुख्तलिफ़ कैटेगरियाँ हैं: गिफ्ट, साउंड, वीडियो, Background. बैकग्राउंड, Nature. नेचर, Sky. स्काई, Food. फूड। ठीक है, आप में से जो भी इनमें से जो भी आपको चाहिए, तो आप किसी एक भी कैटेगरी पे क्लिक करके सेम टू सेम वही तरीका होता है। बट मैं आपको एक चीज़ का बताऊंगा। ठीक है, Sky. Nature. Background. GIFs. Sound effects. साउंड इफ़ेक्ट। ठीक है, मैं साउंड इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक करूंगा। साउंड इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक किया। अब यहाँ पे दोबारा से चलते हैं। GIFs. Funny. Sound. Funny. अब यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट का जो सबसे पहले जो इसकी कैटेगरी आई है वो है फ़नी। अगर आप में से किसी को फ़नी इफ़ेक्ट चाहिए, जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि बहुत सारी वीडियो के अंदर अगर कोई कहीं ऐसी बात आती तो वहाँ किसी ने मैंने खुद बहुत सारे ऐसे यूट्यूब पर वीडियो देखी हैं
कि अगर वो ऐसी कोई बात करता है, ठीक है, तो वहाँ पे एक वो इफ़ेक्ट लगा होता है जहाँ वो बोलता है ए बॉय, ठीक है, इस तरह वो कुछ बोलता है, ठीक है ना। तो इस तरह का वो भी इफ़ेक्ट इसके अंदर मौजूद है फ़नी के अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं। Sound. अगर आप सिर्फ आपको साउंड चाहिए, मतलब है म्यूज़िक टाइप के कुछ कुछ सेकंड के, वो आप इस पे क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि जब हमने साउंड इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक किया था तो उसके बाद यहाँ पर भी इस इफ़ेक्ट की भी जो है बहुत सारी कैटेगरी हैं, ठीक है। फ़नी चाहिए या सिर्फ साउंड चाहिए आपको, Nature. नेचर चाहिए, Birds. बर्ड। अब मतलब है इसके अंदर हम क्लिक करेंगे तो इसके अंदर बहुत सारे परिंदों की जो आवाज़ें होंगी वो होंगी। Gun. गन, अगर आपको कोई गन की जो फायरिंग होती है उस टाइप के अगर आपको वो चाहिए इफ़ेक्ट, तो आप इस पे क्लिक करके आप इसके अंदर सारे के सारे वो फन Intro. इंट्रो Whoosh. वूच, ठीक है, ये इस तरह के बहुत सारे हैं। बट हम चलो मैं एक दिखा देता हूँ, बाकी सबका सेम टू सेम यही तरीका है। Intro. Gun. Birds. Nature. Sound. Funny. चलो मैं फ़नी के ऊपर क्लिक करता हूँ। मैंने फ़नी के ऊपर क्लिक कर दिया। अब नीचे चलते हैं, थोड़ी सी ये लोडिंग ले Pixel रहा day. है। Search pics. Funny search. Sound. Explore. Login. Join. Up. Filter. Most. Down. Royalty free. Cartoon. Meme. Sound. Fun. Comical. Memes. Comedy. Jump. Game. Royalty. Play. Guitar riff. Content strict. अब यहाँ देखो वो सारे के सारे इफ़ेक्ट यहाँ पे हमारे सामने वो आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं स्वाइप करके, क्योंकि मैं ख़ुद भी ब्लाइंड हूँ तो इसलिए ये जो स्वाइपिंग वाले जो मैं वर्ड्स बोल रहा हूँ ये सिर्फ ब्लाइंड दोस्तों के लिए बोल रहा हूँ। जो हमारे दिखाई देने वाले हैं वो एक फिंगर से ऊपर नीचे करके जा सकते हैं, ठीक है। 005. Download. Expand. Meme. Sound. ये देखें एक, Perfect. Like. Add to collection. Play. अब ये एक इफ़ेक्ट है, पहले इसका प्ले का बटन है, मैं चलो प्ले करता हूँ, दिखाता हूँ, ठीक है। अब मैं ज़्यादा इसको प्ले नहीं करता क्योंकि शायद कोई वीडियो के लिए यूट्यूब पे कोई प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है। आगे चलता हूँ मैं। Thunder. Pixel day. अब मसलन मैंने एग्जांपल के तौर पे जो मैंने अभी आप लोगों के साथ प्ले किया था, ठीक है, अब मैं इसको डाउनलोड करना चाहता हूँ, ठीक है, अपने मोबाइल के अंदर, ठीक है। अब जो भी साउंड आएगा, ठीक है, यहाँ पे पूरी लिस्ट है, ठीक है। पहले उसका प्ले का बटन आएगा, उसके नीचे अगर आप स्वाइप करोगे जो हमारे ब्लाइंड दोस्त हैं, 020. Download. 024. ये 24 सेकंड का है, इसके साथ ही Download. डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे फ़ोन के अंदर डाउनलोड हो जाएगा। आगे चलते हैं। Expand. Sound. Funny. Combination. Like. Add to collection. Play. Comic 5. Pixel day. इसको मैं छोड़ता हूँ, आगे चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ एक। 020. Download. Expand. Shot. Joking. Comedian. Like. Add to play. Yeah boy. हाँ, ये वो आ गया है जो मैंने दिखाना था, ये देखो। Play. Yeah, boy. Yeah, boy. अब मसलन मैंने इसको एग्जांपल के तौर पे इसको डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे पहले प्ले का बटन है, नीचे अगर आप जाएंगे इसके Yeah साथ, boy. Universe. 001. ये 1 सेकंड का है, ठीक है। इसके साथ ही Download. ये देखो डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करोगे जैसे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। इस तरह आप बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आप ले सकते हैं, जो भी आपको कैटेगरी चाहिए वो कैटेगरी चूज़ करके आप लोग कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप में से जो है हमारे टेलीग्राम चैनल है, इसी यूट्यूब चैनल के अबाउट के मैं आप दोस्तों को हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर ज्वाइन कर लें ताकि आपको बहुत सारे वहाँ पर भी बहुत सारी ऐप मिलती रहें और बहुत सारी चीज़ें मैं वहाँ पे सेंड करता रहता हूँ। तो उसको आप लोग जल्दी ज्वाइन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इजाज़त है, अल्लाह हाफिज़।